सूरज से जंगल में एक मीनू चिड़िया रहती थी। मीनू चिड़िया बहुत ही ज्यादा सुंदर थी। मीनू चिड़िया ने अपने घोंसले में 4 अंडे दिए होते हैं। उसी जंगल में एक पेड़ पर एक कालू कौवा भी रहता था। कालू कौवा बहुत ही ज्यादा शातिर था और वह हमेशा बस दूसरों का बुरा भला ही सोचता रहता था। अरे कितनी भूख लग रही है, चलो दाना ढूंढने के लिए चला जाता हूँ। कालू कौवा दाना ढूंढने के लिए चला जाता है। कालू कौवा दाना ढूंढ रहा होता है कि उसे एक घर के पास कुछ पड़ा हुआ दिखता है। वह फौरन उधर जाता है और उस चीज को देखने लगता है कि वहाँ पर एक हाफ फ्राई अंडा पड़ा होता है। कालू कौवा उसे समझ नहीं पाता कि आखिर वे क्या चीज है। अरे ये क्या चीज पड़ी हुई है, ये तो मैंने पहले कभी भी नहीं देखा। चलो इसे खाकर देखता हूँ। कालू कौवा हाफ फ्राई अंडा खाने लगता है और उसे वह हाफ फ्राई अंडा बहुत ही ज्यादा स्वादिष्ट लगता है। अरे ये चीज तो बड़ी स्वादिष्ट है, इसे देखकर तो मुझे और भूख लग रही है। कालू कौवा हाफ फ्राई अंडा खा रहा होता है कि उसे उस घर से एक आवाज आती है। चलो बेटा उठ जाओ, मैं तुम्हारे लिए हाफ फ्राई अंडा बना देती हूँ। कालू कौवा ये बात सुनकर समझ जाता है कि ये स्वादिष्ट सी चीज का नाम हाफ फ्राई अंडा है। अरे ये हाफ फ्राई अंडा तो खत्म हो गया है, चलो अब चले जाता हूँ यहाँ से और कल फिर आऊंगा। क्या पता मुझे ये हाफ फ्राई अंडा फिर खाने के लिए मिल जाए। अगले दिन कालू कौवा फिर से वे हाफ फ्राई अंडा खाने के लिए आता है, लेकिन कालू कौवे को वे हाफ फ्राई अंडा नहीं दिखता और वे कालू कौवा बहुत ही ज्यादा उदास हो जाता है। अरे मुझे तो बहुत ज्यादा भूख लग रही है और आज तो हाफ फ्राई अंडा भी नहीं मिल रहा और मुझे कोई दाना खाने का दिल भी नहीं चाह रहा। मुझे तो बस हाफ फ्राई अंडा ही खाना है। मुझे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा और हाफ फ्राई अंडे का इंतजाम करना पड़ेगा, क्योंकि अब मैं हाफ फ्राई अंडा खाए बिना नहीं रह सकता। कालू कौवा हाफ फ्राई अंडा खाने के लिए कुछ न कुछ सोचने लगता है और उसे दिमाग में एक योजना आती है। अरे ये तो मैंने सोचा ही नहीं कि उस स्वादिष्ट चीज का नाम हाफ फ्राई अंडा है, तो वो चीज अंडे से ही बनती होगी। एक काम करता हूँ, एक अंडे को तल कर देखता हूँ, क्या पता वे हाफ फ्राई अंडा बन जाए। कालू कौवे को हाफ फ्राई अंडा खाने की इतनी तलब होती है कि वे अपना अंडा ही फ्राई कर देता है और उसे हाफ फ्राई अंडा बना देता है। अरे मेरा शातिर दिमाग तो बहुत ही ज्यादा काम का है, मैंने बिल्कुल सही सोचा था, ये हाफ फ्राई अंडा बन गया है। चलो इसे खा लेता हूँ और अपनी भूख मिटाता हूँ। कालू कौवा वे हाफ फ्राई अंडा खूब मजे ले लेकर खाता है। अगले दिन कालू कौवे को फिर से हाफ फ्राई अंडा खाने की तलब होती है, लेकिन अब तो उसके पास अपना कोई भी अंडा नहीं बचा होता, जिस कारण कालू कौवा बहुत ही परेशान हो जाता है और वो सोचता है, अरे आज तो मुझे फिर से हाफ फ्राई अंडा खाने की तलब हो रही है और मेरे पास तो अंडा ही नहीं है। अब मैं अंडा कहाँ से लाऊं? लेकिन अब मैं हाफ फ्राई अंडा खाए बिना नहीं रह सकता। एक काम करता हूँ, उसी घर के पास जाता हूँ, क्या पता मुझे वे हाफ फ्राई अंडा फिर से मिल जाए। कालू कौवा हाफ फ्राई अंडा खाने के लिए उस घर की तरफ जा रहा होता है और वह उस घर की तरफ जा रहा होता है कि उसे एक पेड़ पर 2 अंडे दिखते हैं। उस अंडे को देखकर कालू कौवे के शातिर दिमाग में एक योजना आती है। अरे ये अंडे तो किसी चिड़िया के लगते हैं और अभी चिड़िया तो है ही नहीं। एक काम करता हूँ, इन अंडों को ले जाता हूँ और इन अंडों से हाफ फ्राई अंडा बनाकर खा लेता हूँ। किसी पक्षी को क्या पता चलेगा कि मैंने ही अंडे चुराए हैं। मैं जल्दी से ये अंडे चुरा लेता हूँ और अपने घोंसले में ले जाता हूँ और फिर मजे से हाफ फ्राई अंडा खाता हूँ। कालू कौवा वे चिड़िया के दोनों अंडे उठाकर अपने घोंसले में ले आता है और उसे हाफ फ्राई अंडा बनाकर खाने लगता है। अगले दिन कालू कौवा एक बुलबुल के पास आता है और उसे बेवकूफ बनाने की कोशिश करता है। वे कालू कौवा उस बुलबुल से कहता है, अरे बुलबुल बहन जल्दी जाओ, तुम्हारी बहन की एक चिड़िया के साथ लड़ाई हो गई है,
जाओ और उसे जाकर बचाओ, ये चिड़िया बहुत ही ज्यादा तेज है और वह तुम्हारी बहन बुलबुल को बहुत ज्यादा मार रही है। तुम जल्दी से जाओ और अपनी बहन को बचा लो। कालू कौवे की बात सुनकर बुलबुल बहुत ज्यादा चिंतित हो जाती है और वे फौरन अपने अंडों को छोड़कर अपनी बहन के पास चली जाती है। अरे ये बुलबुल तो बहुत ज्यादा बेवकूफ निकली। मैंने इस बुलबुल को इतनी आराम से उल्लू बना दिया। चलो अब इस बुलबुल के अंडों को ले जाता हूँ और इसे हाफ फ्राई अंडा बनाकर खा लेता हूँ। कालू कौवा बुलबुल के अंडे लेकर अपने घोंसले में चला जाता है और फिर थोड़ी देर बाद बुलबुल वापस अपने घोंसले में आती है तो वे देखती है, अरे मेरे अंडे कहाँ चले गए? मैं अभी अपने अंडों को यहीं तो छोड़कर गई थी। ये सब कालू कौवे की वजह से हुआ है। उस कालू कौवे ने मुझे बेवकूफ बना दिया और न जाने मेरे अंडे कहाँ चले गए हैं। अब तो कालू कौवे का रोज का मामूल बन गया था कि वो दूसरे पक्षियों के अंडों को चुराता और हाफ फ्राई अंडा बनाकर मजे लेकर खाता था। अपने अंडों को गायब होता देख सारे पशु पक्षी बहुत ज्यादा चिंतित हो गए थे। अरे मीनू चिड़िया, ये हमारे जंगल में क्या हो रहा है? हमारे पक्षियों के अंडे अचानक से कैसे गायब हो रहे हैं? हाँ मिट्टू तोते, मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा कि हमारे अंडे कौन गायब कर रहा है। मैं तो अपने अंडों का बहुत ध्यान रखूंगी अब से कि कहीं कोई मेरे अंडे भी ना चुरा ले। हाँ मीनू चिड़िया, तुम बिल्कुल ठीक कहती हो। मैं भी अपने अंडों का बहुत अच्छे से ध्यान रखूंगा। उन्हें कभी भी अकेला नहीं छोड़ूंगा। कुछ दिन ऐसे ही चलता रहता है। एक दिन कालू कौवा मीनू चिड़िया के अंडों को देख लेता है और वह मीनू चिड़िया के अंडों को देखकर कहता है,